जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, भारत पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर सटे सीमावर्ती जिले जैसलमेर में मिसाइलों के मिसफायर टारगेट होने से पूरे क्षेत्र में सनसनी फैल गई है। इस मिसाइलों के मिसफायर होने के बाद बहुत से एंटी इंडिया संगठन और चैनल फेक न्यूज फैला रही हैं कि ये मिसाइल भारत के आकाश डिफेंस सिस्टम से मिसफायर हुई है। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर इसके पीछे का पूरा सच क्या है। उससे पहले एक छोटी सी अपील है कि आप कमेंट करके हमें सुझाव दे कि वीडियो में किस प्रकार की इंप्रूवमेंट की जरूरत है, ताकि मैं उसे इम्प्रूव कर सकूं और एक बेहतर कंटेंट आपके सामने पेश कर सकूं। अब वापस मुद्दे की बात करें तो दोस्तों, भारतीय सेना जैसलमेर में एक एक्सरसाइज कर रही थी। उस दौरान 3 मिसाइलें मिसफायर हुई हैं। इन 3 मिसाइलों में से 2 मिसाइलों को भारतीय सेना के द्वारा रिकवर कर लिया गया है, लेकिन एक मिसाइल का मालवा ढूंढना अभी भी बाकी है। ये मिसाइल एक सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम से मिसफायर हुई थी और इस मिसाइल सिस्टम का नाम है 2K12। भारत ने ये मिसाइल सिस्टम सोवियत यूनियन के जमाने में लिया था और इस डिफेंस सिस्टम के परफॉर्मेंस को देखते हुए आज भी हमारी सेना इसका इस्तेमाल कर रही है। लेकिन आने वाले समय में इस 2K12 डिफेंस सिस्टम को रिप्लेस करने के लिए MRSAM और QRSAM का इस्तेमाल किया जाएगा। फिलहाल अभी भारतीय सेना में कुल 180 की तादाद में 2K12 डिफेंस सिस्टम मौजूद है और ये डिफेंस सिस्टम इतना पुराना हो चुका है कि आप इसी बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि 50 साल पहले इस डिफेंस सिस्टम का प्रोडक्शन बंद कर दिया गया है। लेकिन DRDO लगातार इस डिफेंस सिस्टम में जरूरत के हिसाब से इम्प्रूवमेंट और मॉडिफिकेशन करती आ रही है और इसे अपग्रेड करके सेना के इस्तेमाल के लायक बना रही है। दोस्तों, पहले जितने भी डिफेंस सिस्टम बनाए जाते थे उसमें उतनी उन्नत किस्म की सेफ्टी फीचर नहीं रहती थी, जिसके वजह से मिसाइल का मिसफायर उस समय आम बात हुआ करती थी। यदि हम इस 2K12 डिफेंस सिस्टम की स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इस डिफेंस सिस्टम में 600 किलो की मिसाइल लगी है, जो कि अपने साथ 60 किलो तक की पेलोड को कैरी कर सकती है। इस डिफेंस सिस्टम की रेंज 24 किलोमीटर तक की है और इस डिफेंस सिस्टम में एक बार में 3 मिसाइल लगाई जा सकती है। और कुछ रिपोर्ट्स में ये भी कहा जा रहा है कि एक पूरा का पूरा डिफेंस सिस्टम खाली हो चुका है, क्योंकि इस डिफेंस सिस्टम में एक बार में 3 ही मिसाइल लगाई जा सकती है और तीनों के तीनों मिसाइल मिसफायर हुई है। इस हिसाब से दोनों बातों का एक ही मतलब है। दोस्तों, ये 2K12 डिफेंस सिस्टम आकाश डिफेंस सिस्टम के जैसा दिखता है, इसलिए बहुत से भारत विरोधी मीडिया और लीडर्स फेक न्यूज फैला रहे हैं कि ये मिसाइल आकाश डिफेंस सिस्टम से मिसफायर हुई है, ताकि दुनिया में भारत निर्मित हथियारों का छवि खराब हो। इसके बारे में आपका क्या राय है, कमेंट में जरूर बताइएगा। मैं हर कमेंट पढ़ता हूँ और उसका रिप्लाई करता हूँ। साथ ही साथ कमेंट करके ये भी सुझाव दीजिएगा कि वीडियो में किस प्रकार की कमी है जिसे इम्प्रूवमेंट किया जाए और बेहतर बनाया जाए। धन्यवाद।